आज हम सीखेंगे कि बिना हॉट गन के सिर्फ सोल्डरिंग आयरन की मदद से कैसे किसी भी मोबाइल का चार्जिंग पिन प्रोफेशनल तरीके से रिप्लेस किया जाता है। चाहे टाइप सी हो या टाइप बी, यह तरीका सभी चार्जिंग पिन्स पर काम करेगा। अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग सीख रहे हैं तो यह ट्रिक आपके बहुत काम आने वाली है। पूरा प्रोसेस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाया गया है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो अभी फॉलो करें। यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहें।